एग्ज़ाम में आने वाले 10 मार्क्स के क्वेश्चंस जो पर्सनल सेलिंग से हमेशा आता है, नेचर या ऑब्जेक्टिव और बोलो फंक्शन ऑफ पर्सनल सेलिंग। ठीक है, तो ये 10 मार्क्स के क्वेश्चंस का आंसर मैं आप लोगों के पास ले आई हूँ। आपको जस्ट इसे एक बार पढ़ लेना है, ठीक है, और बाकी तो मैं हूँ ही आप लोगों को समझाने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं। सो आवर फर्स्ट पॉइंट इज़ इट इज़ अ पार्ट ऑफ अ प्रमोशन मिक्स। पर्सनल सेलिंग के थ्रू जो हमारा प्रोडक्ट होता है उसका प्रमोशन होता है, तो ये कहीं ना कहीं प्रमोशनल मिक्स का पार्ट है। सो नेक्स्ट इज़ इट इज़ अ टू वे कम्युनिकेशन। इसमें सेल्समैन जो हैं वो कस्टमर से डायरेक्टली मीट करते हैं, उन्हें कंपनी की प्रोडक्ट के रिगार्ड्स में बताते हैं, इन्फॉर्मेशन देते हैं, और कस्टमर से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट भी करते हैं, मतलब फीडबैक कलेक्ट करते हैं, और ये है। सो नेक्स्ट इज़ इट इन्वॉल्व्स प्रेजेंटेशन एंड परसुएशन। सेल्समैन जो है अपने स्किल्स के थ्रू, टेक्निक्स के थ्रू अपने प्रोडक्ट को रिप्रेजेंट करते हैं वहाँ पे, ताकि कस्टमर उस चीज़ को ख़रीदे। ठीक है, तो ये भी इन्वॉल्व होता है। नेक्स्ट, इट इज़ अ फ्लेक्सिबल टूल। कैसे है ये? कस्टमर जो है, सेल्समैन जो है कस्टमर्स के रिएक्शंस देखते हैं, उनका क्वेश्चंस को ध्यान देते हैं, और अकॉर्डिंग टू डैट वो एडजस्टमेंट करते हैं, उनके सिचुएशंस को हैंडल करते हैं। ठीक है, तो एक फ्लेक्सिबल टूल भी है। इट इज़ अ क्रिएटिव टूल ऑल्सो। कैसे? सेल्समैन जो होते हैं वो नीड्स बना देते हैं, लोगों के बीच वो अवेयरनेस ला देते हैं कि आपका ये इस चीज़ का नीड्स है, आपको इस चीज़ को यूज़ करना है। ठीक है, और इस तरीके से कर देते हैं कि ताकि उस चीज़ को वो खरीदे। सो यहाँ क्रिएटिविटी का यूज़ है, तो एक कहीं ना कहीं ये क्रिएटिव टूल भी है। डेवलपमेंट ऑफ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप। तो कस्टमर्स जो है सेल्स पर्सन के साथ मीटअप जब करते हैं तो एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप भी बनता है, एक ट्रस्ट बनता है। ठीक है, तो इससे एक अच्छा रिलेशनशिप बन जाता है। क्विक सॉल्यूशन ऑफ क्वेरीज। सेल्समैन जो है इसमें कस्टमर्स का जितना भी क्वेरीज है, जितना भी डाउट्स है, उसको क्लियर करता है, तुरंत आंसर करता है। इससे कहीं ना कहीं ट्रस्ट बनता है, ठीक है, बायर्स के मन में। बिल्ड कस्टमर्स कॉन्फिडेंस थ्रू सिस्टमैटिक सेल्स टॉक एंड प्रेजेंटेशन। तो ये तो सिंपल है। इम्प्रूव्स कंपनीज गुडविल बाय हाईलाइटिंग कंपनीज अचीवमेंट एंड ऑफर्स। हाँ, ये क्या करता है, कंपनी का गुडविल भी बनाते हैं। ठीक है, कैसे? ताकि कंपनी का जो अचीवमेंट है या जो ऑफर्स है इसको हाईलाइट करके और मिसअंडरस्टैंडिंग को रिमूव करके। इफ़ एनी डाउट, राइट इट ऑन द कमेंट।